आपसे बड़ा कोई नहीं है और मैं आपका एक कमजोर तरीन फालिज बीमार लागर बेसहारा हरकत तक का मोहताज आप ही से फरियाद कर रहा हूँ मेरी तमन्ना थी मेरा बेटा कुरान बने आले में दीन बने दीन मगर हालात ऐसे बन गए उसे कमाने की जरूरत पेश आ रही है ये बूढ़ा बाप अल्लाह से फरियाद कर रहा है और करीब में बेटा सुन रहा है उसके दिल में हलचल मच गई दिन को कमाई कर रहा है रात को कुरान याद कर रहा है खबर नहीं किसी को कि वो बाप की तमन्ना को कैसे पूरा कर रहा है कुरान याद किया इल्म हासिल किया बाप दुनिया से उठ गया आज डिग्री मिल रही है वो कहते हैं काश मेरा बाप इस जगह मौजूद होता उसकी आंखें ठंडी होती दुआ को समझते हो अट्ठाइसवा पारा खोल दो उस बेबस औरत का हाल सुनो जिसका बूढ़ा शोहर सामित अपनी बीवी खौला बिनते को कहता है तुम मुझ पर मेरी माँ की तरह हो अंते का दाहरी उम्मी, तुम मुझ पर मेरी माँ की पीठ की तरह हो और जमाने जाहिलियत में यह तलाक हुआ करती थी यह कलेमात सुनने के बाद बीवी के पाँव से जमीन निकल गई कई फरियाद करूं किससे करूं अब अगर मुझे तलाक हो जाती है छोटे छोटे हैं वो बच्चे मेरे पास रहें। खिलाए पिलाएगा कौन बाप के पास जाएँ उनको माँ की शफकत कौन देगा उनकी तरबियत कौन करेगा परेशानी के आलम में हुजूर की खिदमत में आई उम्मुल मोमिनीन सैयद आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं खौला आई हुजूर सल्लल्लाहु हजूर सल्ला शहर की या रसूल अल्लाह आपको पता है औस बिन शामत मेरे शोहर हैं बूढ़े हैं मिजाज में सख्ती है छोटी छोटी बातों पर नाराज हो जाते हैं आज भड़क गए गुस्से में आके उन्होंने ये कलिमात कह दिए क्या हुक्म है आप फरमायालबत् तुम, उस तुम उसके लिए जायज नहीं हो तुम्हें तलाक हो चुकी है औरत मिन्नत कर रही होमिन फरमा रही है देखे ना छोटे छोटे बच्चे इनका क्या बनेगा अगर इनको मैं रख लेती हूँ तो मैं तो कमा नहीं सकती कमाएगा कौन खिलाएगा कौन अगर बाप को देती हूँ तो उनकी तरबियत कैसे होगी? कैसे होगी वो मिन्नत कर रही है कुछ देखिए ना अपने फरमाया नहीं हराम हो चुकी हो हराम हो चुकी हो और चंद कदम उसने बढ़ाए और उमिनिन फरमाती है उसके हाथ आसमान की तरफ और निगाह उठी और उसने अपने रब से फरियाद की और जिन क़लेमात के साथ फरियाद की उन क़लेमात को हमने करीब में सोना तक नहीं लेकिन उसकी उस बेबसी के मंजर को देखकर घर के तमाम अफ़राद रो पड़े ऐसा दर्दनाक मंजर सामने आया उस औरत की उस तड़प को और उसकी शिद्दत गम को देख कर अल्लाह से फरियाद वो अल्लाह से कहती है इला मीन। मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है आपके दर को और चौखट को खटखटाने के सिवा आप मेरे गम को हल्का कर दीजिए और मेरे और शोहर के लिए आसानी का रास्ता नाजिल कर दीजिए नबीक अपने पैगम्बर वसल्लम की ज़बान से ऐसे कलेमात जारी कर दें जिसमें मेरे और शहर और बच्चों सब के लिए आसानी हो जाए ये उसकी जबान से निकली हुई फरियाद के करेम थे जिन्होंने हर्श को हिला के रख दिया खद सम कौल तुझा दिलफी जहा आप पूरा रुकू पढ़िए अट्ठाईसवें पारे का पहला आपको पता चले कि दुआ क्या करती है कैसे हालात को बदल देती है इमाम मलम्बिया सल्म पर वही की कैफ़त तारी हुई आपने फरमाया और ख़ौला तुम्हें मुबारक हो अल्लाह ने तुम्हारे लिए हिलत का फैसला नाजिल कर दिया है तुम अपने शोहर के लिए हलाल हो आसिम बिन साबित अंसारी को टीले के ऊपर से मुशरकिन ने गिरफ्तार किया सौ मुसलमान थे तीर अंदाज एक, एक शहीद कर दिए गए आसिम बिन साबित अंसारी को पकड़ने की कोशिश की गई ये टीले पे चढ़े इनको तीर लगा शहीद हो गए और उसके बाद एक दुआ की इन्होंने शहादत के वक्त मुशरकिन के नापाक हाथ मेरे जिस्म तक पहुँचने से मेरे जिस्म की हिफाजत फरमा दीनक अल्लाह मैंने आपके दीन की हिफाजत के लिए ऐसा किया फहमे लहमी व जिस्मी अल्लाह मेरे जिस्म की मेरे गोश्त की हिफाजत फरमा मुशरिक का नापाक हाथ मुझ तक ना पहुँचे शहादत तो कोई बात नहीं वो तो अल्लाह से दीदार और अल्लाह के मुलाकात का जरिया है अल्लाह इनके नापाक हाथ मुझ तक ना पहुँचे। मेरे जिस्म की हिफाजत फरमा अल्लाह अकबर सही बुखारी को उठा के पढ़िए अहादीस की बाकी किताबों को पढ़िए अल्लाह ने ऐसा इंतजाम किया इन्होंने कहा उकबा बिन अबी मुईद जो मुशर था इनके हाथों से बदर में मरा था उसके बेटों ने कहा हमने अपने बाप का बदला लिया और मुशरकिन ने कहा जाके आसिम बिन साबित के जिसम को काट के लेकर आओ मक्का मुकरमा में ताकि हमें तस्दीक हो जाए उसकी मां ने मारने वाला जो था जो मरने वाला उसकी माँ ने ये मन्नत मानी थी बीवी ने मन्नत मानी थी कि मैं आसिम की की लाश खोपड़ी लेकर उसके, उसके अंदर शराब पीऊंगी किसी ने क्या कहा था था किसी ने था। था? किसी ने क्या था? किसी ने क्या कहा कहा उनके बदन को जला के राख करके इबरत का निशाना बना के अपने बाप का बदला लेंगे एक ने कहा अपने भाइयों का और दो बेटों का बदला लूंगा हजरत ने जो दुआ की है दुआ ने ऐसे हालात बदल दिए अल्लाह ने बारिश भेज दी बारिश ने हजरत के जिसम को उठाया कहां ले गया आज आ... तक किसी को पता नहीं आसम बिन साबित की कब्र कहां है अल्लाह ने फरिश्तों के जरिए तदफीन की बारिश के जरिए से लाश की हिफाजत की उससे पहले मुशरकिन करीब आए अल्लाह ने भेड़ों को भेज दिया शहद की मक्खियों के छत्ते की तरह भेड़ें आ गईं और हजरत के जिस्म के अतराफ में यूं फैल गईं उन्होंने देखा किसी की हिम्मत नहीं करीब आए यूं अल्लाह ने हिफाजत की मुसलमानों नौजवानों दुआ का मजाक ना उड़ाओ इबादत का मजाक ना उड़ाओ हमारे पास और है ही क्या हम तो गिरे पड़े लोग हैं एक दुआ ही तो है हमारे पास कि हम अपने रब से ताल्लुक लिए कह सकते हैं अल्लाह हमारे गुना समंदर के कतरों से बारिश के कतरों से सहरा के रेत के जर्रों से दरख्तों के पत्तों से घास के जर्रात से बढ़कर हैं लेकिन हमें ये एतराफ़ है कि हमारे सारी कायनात के इंसानों और जन्त के शुरू से आखिर तक सब के गुनाहों को जमा किया जाए छोटे बड़े पोशीदा जाहिर अल्लाह की रहमत के एक फैसले के मुकाबले में अल्लाह की कसम कुछ भी नहीं अल्लाह इन्नी अवादिलजुनूब व अनथ अवाद बिलमा कितनी खूबसूरत दुआ है हरा में क़बा के तवाफ में हो रही है अल्लाह मैं बार बार गुनाह करने वाला हूँ आप बार बार माफ़ करने वाले हैं अल्लाह में दुआ से ताल्लुक़ मरते दम तक नसीब फरमाइए